A very good morning to all of you, bete. Yesterday we were discussing about large fixed shop retailers. So the first one was departmental store. As I explained yesterday also, departmental store is a big establishment which offers a variety of products and it sells its products through different departments, right? And different goods are placed in different departments. And the main aim of the departmental store is to satisfy all the consumer needs under one roof. So there are different departments to satisfy different needs of the customers. So we had already discussed yesterday, let's discuss some of its advantages and disadvantages. So the advantages of a departmental store, first of all, it attracts a large number of customers. बेटे जब भी किसी को कोई डिपार्टमेंटल स्टोर खोलना होता है तो वो ऐसी लोकेशन देखता है कि जो सेंट्रली लोकेटेड हो, ठीक है, सिटी के सेंटर में लोकेटेड हो, क्योंकि जब आप सिटी के सेंटर में हो तो आपको हर कॉर्नर से कस्टमर्स आ जाएंगे, ठीक है. सो दिस इज द फर्स्ट एडवांटेज ऑफ डिपार्टमेंटल स्टोर, दैट डिपार्टमेंटल स्टोर्स बीइंग लोकेटेड एट सेंट्रल प्लेस, दे अट्रैक्ट ए लार्ज नंबर ऑफ customers during the best part of the day. Then convenience in buying, they offer you a large variety of goods and that too under one roof, right? So in this way they provide great convenience to the consumers. They do not have to run from one place to another place in order to satisfy their needs. Just under one roof they can satisfy all their needs by buying all the goods which they want, right? Third is attractive services. So departmental store not only, you know, provides you with goods which you aim to buy by paying price, it also offers you certain services. There could be restaurants there, there could be telephones there, there could be booth there, there could be restroom. You need to pay extra money to avail these services. ठीक है, हाँ, रेस्टोरेंट के लिए ऑब्वियसली आपको पे करना पड़ेगा, रेस्टोरेंट में अगर आप कुछ खाते हो तो. लेकिन अगर कोई रेस्टरूम वगैरह है तो उसके लिए यू डू नॉट हैव टू पे एनीथिंग एक्स्ट्रा, राइट? सो नेक्स्ट इज बेटे प्रमोशन ऑफ सेल्स. नाउ बिकॉज डिपार्टमेंटल स्टोर दे आर यू नो ऑर्गेनाइज एज जॉइंट स्टॉक कंपनी फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. So they have huge resources with them. They can spend a considerable amount of money on promotional activities. जिस तरह से एडवर्टीजमेंट हम करते हैं, एडवर्टीजमेंट न्यूज़पेपर में दो तो आप अगर एक पूरा पेपर न्यूज़पेपर का देते हो तो इट टेक्स लैक्स ऑफ रुपीज, ठीक है, टू पब्लिश दैट. सिमिलरली किसी मैगजीन में देनी है या आपको रेडियो पे देनी है या आपको वेबसाइट पे एडवर्टीजमेंट देनी है, टीवी पे देनी है, इट यू नो इंटेल्स अ लॉट अमाउंट ऑफ मनी. बट यू और डिपार्टमेंटल स्टोर एज दे आर ऑर्गेनाइज्ड एज अ कॉर्पोरेट फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, दे आर इन पोजीशन टू स्पेंड सच बिग अमाउंट ऑफ मनी ऑन एडवर्टीजमेंट एंड अदर प्रमोशनल एक्टिविटीज. सो इन दिस वे दे कैन बूस्ट अप देयर सेल्स, ठीक है. सो दीज आर द एडवांटेजेस of a departmental store, but there are certain limitations also. There is a lack of personal attention. See, kai bar ab jaise hum log consumers hain, jab hum retail mein goods lene jate hain to hamari hamare man mein aisa hota hai ki acha wahan pe agar humse kuch decide nahi ho pa raha to hame wahan pe shopkeeper jo hai wo guide kar deta hai, theek hai. Let us say aap koi phone lene gaye. So you are not in position to, you know, make up your mind, मैं Samsung का लूँ या मैं Oppo का लूँ, कौन सा better है. तो in this case the shopkeeper he tells you कि देखो ये Oppo का जो है ये नया model आया है, तो इसका जो camera है ये बहुत अच्छा है, इसकी warranty भी है और आजकल बच्चे यही लेके जा रहे हैं, ठीक है. In this way you will be convinced to buy, कोई भी, जरूरी नहीं Oppo या Samsung या कोई भी, आपको उसने कन्विंस कर दिया, आपको उसकी क्वालिटीज के बारे में बता दिया और बता दिया कौन सा आपके लिए बेटर रहेगा. लेकिन अब ये जो चीज है ये डिपार्टमेंटल स्टोर में मिसिंग होती है. डिपार्टमेंटल स्टोर्स क्योंकि लार्ज स्केल ऑपरेशंस में डील करते हैं,
सो यू नो कस्टमर को पर्सनल अटेंशन पे करना उनके लिए मुश्किल हो जाता है. दे आर यू नो दे हैव लॉट्स ऑफ एम्प्लॉइज ऑफ कोर्स बट इवन देन दे आर नॉट इन पोजिशन टू गाइड ईच एंड एवरी कस्टमर क्योंकि वो लार्ज स्केल पे ऑपरेट करते हैं और कई बार कस्टमर्स काफी ज्यादा होते हैं तो वो और मोर ओवर जो डिपार्टमेंटल स्टोर है वो सेल्फ सर्विस कंसेप्ट पर बेस्ड होते हैं. नो डाउट अगर आप डिपार्टमेंटल स्टोर में मोबाइल लोगे और वो आपको फीचर्स बताएंगे वो ऐसे शेल्फ में नहीं पड़े हुए कि आप उठाओ और खरीद लो. ठीक है वो दे विल बी देयर टू गाइड यू बट फॉर यू नो अदर थिंग्स लाइक से फुटवेयर है या कोई और छोटी मोटी चीजें हैं जिसमें आपको लगता है कि हाँ आपको कोई गाइड करे तो उसके लिए हो सकता है आपको कोई भी गाइड करने के लिए ना मिले. सो देयर इज अ लैक ऑफ पर्सनल अटेंशन. ठीक है All right. Next, high operating costs. अब ये जो stores हैं बेटे, इनका emphasis क्या है? कि customer को high end customer को उन्होंने attract करना है और उसको better services provide करनी है. ये उस class को cater करते हैं जिसके लिए price matter नहीं करता. They are willing to pay a bit high price, but they want to avail good services. यानी अगर आप डिपार्टमेंटल स्टोर में जाते हो तो आपको वहां पे अगर गर्मी है एसी चल रहे हैं तो यू वुडंट लाइक दैट है ना. तो इसीलिए डिपार्टमेंटल स्टोर जो है वो ऐसे कस्टमर को केटर कर रहा है जो कि यू नो हाई प्राइस देने को तैयार है लेकिन सर्विसेज उसको चाहिए जो जो चाहता है कि जब भी वो आए तो स्टोर में एसी चल रहे हो. ठीक है तो वो इस तरह की सर्विसेज वो चाहता है. अब ऐसी सर्विसेज आपको ऑफर करनी पड़ेंगी. जब आप ऐसी सर्विसेज ऑफर करोगे तो आपकी ऑपरेटिंग कॉस्ट बढ़ जाएगी. आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल बढ़ जाएगा. फिर आप चाहोगे कि आपको हर जगह गाइड करने के लिए सेल्समैन खड़ा हो है ना. आपको शेल्फ में जो प्रोडक्ट्स हैं वो बिखरे हुए ना मिले. अगर आप लेट से क्लॉथ्स लेने जाते हो तो आप एक्सपेक्ट करोगे कि आप मीडियम साइज की तरफ देखो का रैक देखो तो उसमें मीडियम साइज के ही क्लॉथ्स हो. लार्ज का देखो तो उसमें लार्ज साइज ही हो. यू वुड लाइक दैट ना. यू वुडंट वांट कि आपको सारा शफल करके खुद निकालना पड़े अच्छा आपका साइज कौन सा है. तो उसके लिए उसको ज्यादा वर्कर्स अपॉइंट करने पड़ेंगे. फिर आप गर्मी में भी नहीं शॉपिंग करना चाहते हो. फिर आप चाहते हो जगह जगह पानी की भी फैसिलिटी हो. तो जब वो आपको ऐसी सर्विसेज ऑफर करेगा बेटे तो उसकी ऑपरेटिंग कॉस्ट बढ़ जाएगी. अब वो थोड़ी ना बियर करेगा. ये कौन बियर करेगा? ये कस्टमर बियर करेगा इन द फॉर्म ऑफ हायर प्राइसेस. दे विल हैव टू पे हायर प्राइसेस. तो इससे क्या होगा? प्राइसेस बढ़ जाएंगे तो लोअर इनकम ग्रुप डिपार्टमेंटल स्टोर में आना फिर पसंद नहीं करेगा. जिनके लिए प्राइस मैटर करता है जो एक एक रुपए का डिफरेंस देख के अपनी शॉपिंग करते हैं वो लोग फिर डिपार्टमेंटल स्टोर को अप्रोच नहीं कर पाएंगे. सो इट्स अ काइंड ऑफ लिमिटेशन कि लोअर इनकम ग्रुप के लिए सूटेबल ही नहीं है. लोअर इनकम ग्रुप भी तो कन्वीनियंस चाहता है ना. और मोर ओवर डिपार्टमेंटल स्टोर भी चाहता है कि उसका कस्टमर बेस बढ़े. लेकिन जब वो सर्विसेज ऑफर करता है उसकी ऑपरेटिंग कॉस्ट बढ़ जाती है जिसके करके प्राइस भी बढ़ जाता है. इन दिस वे दीज आर नॉट अट्रैक्टिव टू लोअर इनकम ग्रुप ऑफ पीपल. राइट देन देयर इज हाई पॉसिबिलिटी ऑफ लॉस. बेटे जहां पे आपकी ऑपरेटिंग कॉस्ट बढ़ जाएगी वहां पर लॉस का रिस्क ज्यादा हो जाएगा. नेचुरली आपका कस्टमर अच्छा नहीं आया सेल्स लेटर से. जैसे पीछे लॉकडाउन लगा था तो उस केस में आपको अपना इलेक्ट्रिसिटी का बिल अगर आप लेटर से बंद हो गया आपका डिपार्टमेंटल स्टोर नहीं चल रहा लेकिन आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल का रेंट तो आएगा ना. जो मीटर है उसका उस जो बिल होता है ना उसके दो पार्ट्स होते हैं. एक होता है आपका रेंट जो फिक्स्ड रहता है. दूसरा होता है आपका मीटर जितना चला उसके चार्जेस इलेक्ट्रिसिटी के चार्जेस. ठीक है तो इस केस में बेटे अगर आपको बंद करना पड़ा तो आपको अपने स्टाफ की सैलरी देनी ही पड़ेगी. इवन इफ दे आर नॉट कमिंग सैलरी देनी पड़ेगी. आपको इलेक्ट्रिसिटी बिल देना पड़ेगा और बाकी जो फिक्स्ड कॉस्ट है रेंट है वो देना पड़ेगा. और आपकी सेल्स जो है वो कम हो रही है तो
तो उस केस में जो पॉसिबिलिटी है लॉस की वो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है. जितना आप लार्ज स्केल पे काम करते हो उतना रिस्क ज्यादा बड़ा होता है. ठीक है, तो इन दिस केस योर ऑपरेटिंग कॉस्ट्स आर वेरी हाई, यू आर ऑपरेटिंग ऑन लार्ज स्केल, तो आपका रेंट भी ज्यादा है, आपका इलेक्ट्रिसिटी का बिल भी ज्यादा है, आपके स्टाफ की वेजेस भी ज्यादा है. ठीक है, तो उस केस में और मोर ओवर आप लार्ज स्केल पे काम कर रहे हैं, आप इन्वेंट्री अपने वेयर हाउसिंग फंक्शन आप दे रहे हैं, यानी आप गुड्स लार्ज स्केल पे खरीद के और अपने गडाउन्स में रख रहे हैं, तो कल को अगर इन गुड्स का ट्रेंड खत्म हो गया, दीज बिकम आउट ऑफ फैशन. ठीक है, तो आपको आपने देखा ना काफी जो डिपार्टमेंटल स्टोर्स हैं वो सेल लगा देते हैं. सेल इसीलिए लगाते हैं बेटे ताकि वो जो उनका स्टॉक है जो कि जिस आउट ऑफ ट्रेंड हो रहा है उसको वो अब निकालना चाहते हैं. दे कॉल इट अ क्लियरेंस सेल ओनली, दे वांट टू क्लियर ऑफ देयर स्टॉक, दैट्स व्हाई दे ऑफर यू डिस्काउंट्स. बट इवन देन अगर फिर भी आपके गुड्स नहीं बिकते हैं तो यू माइट सफर लॉसेस. ठीक है, ओके, कमिंग टू द नेक्स्ट वन, हाई पॉसिबिलिटी ऑफ लॉस हो गया. इनकन्वीनियंट लोकेशन, बेटे जो डिपार्टमेंटल स्टोर हैं आपको बताया दीज आर जनरली लोकेटेड एट सेंट्रल लोकेशन, तो सेंट्रल लोकेशन का मतलब आपके घर के नजदीक नहीं है ये. यू हैव टू स्पेशली गो टू द डिपार्टमेंटल स्टोर टू बाय गुड्स. सो इन केस यू वॉन्ट टू बाय एनी गुड यू नो इन अ शॉर्ट नोटिस, आपको याद आया कि ओहो आपको तो कल स्कूल लेके जानी थी ये चीज, आपको फाइल बनानी थी, अब आपको फाइल की शीट्स चाहिए, ठीक है, कवर चाहिए, आपको चार्ट पेपर चाहिए, तो उस केस में आप डिपार्टमेंटल स्टोर नहीं जा सकते. ठीक है, उस केस में आपके कौन आएगा काम, टेल मी, आपके घर में कोई गेस्ट आ गया, आपको कर्ड या मिल्क चाहिए, आपको प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनानी है, उसके लिए आपको शीट्स चाहिए, स्टेशनरी चाहिए, तो कहाँ कौन से रिटेलर के पास आप जाएंगे, एनीवन, वुड यू गो टू डिपार्टमेंटल स्टोर और वुड यू गो टू एनी अदर स्टोर? यस, ओके, वन आंसर आई गॉट, एनीवन एल्स? सो डेफिनेटली वी वुड गो टू अ जनरल स्टोर. व्हाई? Why would we go to general store? Because these are situated near our house. ठीक है, ये हमारे घर के आस पास ही है, तो इसीलिए हमारे लिए ये काफी कन्वीनियंट रहता है कि हम जनरल स्टोर से गुड्स ले सकें अगर हमें शॉर्ट नोटिस पे कोई गुड्स चाहिए. उस केस में डिपार्टमेंटल स्टोर हमारे किसी काम के नहीं है बिकॉज देयर लोकेशन इज नॉट कन्वीनियंट फॉर अस. ठीक है, so these were the limitations of departmental store. So I'm pausing the video for some time. If you have any doubt, you can ask. Okay, so this was all about departmental store. Now coming to the next large scale retailer, and that is chain store. चेन स्टोर जिनको हम मल्टीपल स्टोर्स भी कह देते हैं. चेन स्टोर क्या है बेटे? दीज आर नेटवर्क्स ऑफ रिटेल शॉप्स विच आर ओन्ड एंड ऑपरेटेड बाय द मैन्युफैक्चरर्स और इंटरमीडिएरीज. आपको मैं एक एग्जाम्पल देती हूँ, आपको उससे पता चल जाएगा चेन स्टोर हम किसको बोलते हैं. बेटे आप कभी वुडलैंड के शोरूम में गए हैं? मैं कुछ नाम बोल रही हूँ, इनमें से आप किसी भी एक शोरूम में गए हैं तो लेट मी नो. आई एम नॉट आस्किंग कि आपने शॉपिंग की है, आई एम जस्ट आस्किंग वुडलैंड, रीबॉक, बाटा, हैव यू एवर बीन टू सच आउटलेट्स, स्केचर्स, Nike, have you been to such, okay, McDonald's, Domino's,
So I guess you people are not listening at all. You have never been to such, or have you ever seen such showrooms? जहां पर एक ब्रांड का नाम लिखा होता है. और ऐसे शोरूम अगर हम जलंधर में ही बात करते हैं, लेट्स से स्केचर्स का शोरूम है, तो वो एक मॉडल टाउन में भी है, वो एमबीडी में भी है, ठीक है, और किसी और जगह पे भी होगा. सिमिलरली वुडलैंड एमबीडी मॉल में भी है, मॉडल टाउन मार्केट में भी है, ठीक है. तो ये जो शॉप्स हैं, अब क्योंकि सिंगल नहीं, अब ये जलंधर में भी है, लुधियाना में भी है, अमृतसर में भी है, ऑल ओवर इंडिया स्प्रेड है. सो विच मीन्स दीज आर द नेटवर्क ऑफ रिटेल शॉप्स, एंड दीज रिटेल शॉप्स दीज आर ओन्ड एंड ऑपरेटेड नॉट बाय द यू नो ओनर. जो वहां पे बैठा हुआ मैनेजर, वो नहीं इसको ओन कर रहा. कौन ऑपरेट कर रहा है? उसने सिर्फ इसकी फ्रेंचाइजी ली है. इसको ऑपरेट कौन कर रहा है? मैन्युफैक्चरर. यानी अगर हम स्केचर्स की, हमारे पास स्केचर्स का शोरूम है, तो स्केचर के शोरूम को कौन ओन कर रहा है? स्केचर्स का मैन्युफैक्चरर या कोई भी इंटरमीडिएरी, लेट अस से जिसने इसकी फ्रेंचाइजी ली है वो, ठीक है. तो इस तरह से जो भी ये ब्रांड्स हैं, इनके जो शोरूम्स होते हैं जहां पे उनके अपने ब्रांड्स के गुड्स ही बेचे जाते हैं, और कोई अदर ब्रांड के प्रोडक्ट्स जहां पर नहीं बेचे जाते, ऐसी शॉप्स को कहते हैं चेन स्टोर्स और मल्टीपल शॉप्स. दीज आर द नेटवर्क ऑफ रिटेल शॉप्स विच आर ओन्ड एंड ऑपरेटेड बाय द मैन्युफैक्चरर और इंटरमीडिएरीज. Now in this type of arrangement, bete, a number of shops with similar appearance are established in localities which are spread over different parts of the country. क्या होता है इस तरह के arrangement में? Shops जो हैं अलग-अलग localities में, अलग-अलग cities में खोली जाती हैं. लेकिन ये जो shops हैं, इनका appearance similar होता है. जैसे अब Reebok का showroom है, तो उसका जो बोर्ड लगा होगा उसके बाहर ब्लू कलर में रीबॉक लिखा होगा, ठीक है. तो स्केचर्स का है, उसका अपना ब्रांड लिखा होगा. और सब जगह जितने भी स्केचर्स के या वुडलैंड के या क्रॉक्स के जितने भी शोरूम्स होंगे, मैकडॉनल्ड्स है, ठीक है, उन सब का एक टिपिकल स्टाइल होगा. वही टिपिकल स्टाइल से हर जगह वो शॉप खोली जाएगी, ताकि दूर से ही पता चल जाए ये पर्टिकुलर शॉप है. जैसे मैकडॉनल्ड में वो आपका एक स्टूल और वो होता है द पर्सन, ठीक है, तो जोकर कैरेक्टर काइंड ऑफ थिंग येलो एंड रेड में. सो दैट इट्स देयर इन एवरी मैकडॉनल्ड, ठीक है. सो और हर जो शोरूम है, हर शॉप जो है जो चेन स्टोर में आती है, इनका लेआउट अरेंज सेम होता है, अपीयरेंस सिमिलर होता है, इनका डिस्प्ले वगैरह करने का ढंग भी सिमिलर होता है, ठीक है. तो आप अगर मॉडल टाउन के स्केचेस में चले जाओ, या आप यू नो एमबीडी के स्केचेस के शोरूम में चले जाओ, यू विल फाइंड द सिमिलर टाइप ऑफ अपीयरेंस इन बोथ द शॉप्स, ठीक है. अब ये जो शॉप्स हैं, ये किस में डील करती हैं? ब्रांडेड स्टैंडर्डाइज्ड कंज्यूमर प्रोडक्ट्स में, विच हैव रैपिड सेल्स टर्नओवर, जिनकी सेल्स टर्नओवर अच्छी है, ज्यादा है, ठीक है. जैसे कि मैंने अभी बताया, फुटवेयर का भी हो सकता है, ईटेबल्स भी हो सकते हैं, गारमेंट्स अपेरल्स भी हो सकते हैं, राइट. बट ये होते ब्रांडेड हैं, यानी एक ब्रांड के गुड्स ही एक जगह बेचे जाएंगे. देन स्टैंडर्डाइज्ड होते हैं. स्टैंडर्डाइज्ड समझते हैं आप लोग? What do you mean by standardized? Anyone? What's the meaning of standardized? Standardized means they meet particular standards and one product will be similar to another. क्योंकि आपने कुछ standards को meet करके इस चीज को बनाया हुआ है, ठीक है. तो उस केस में सेम फॉर्मूला हर बारी हर बैच में यूज होता है, तो हर बारी आपको ये सेम मिलेगा,
ऐसा नहीं है कि आपने नेक्स्ट टाइम खरीदा तो वो डिफरेंट उसका टेस्ट या अपियरेंस या लुक डिफरेंट हो जाएंगे. इट्स नथिंग लाइक दैट. ठीक है. सो दीज आर रन बाय द सेम ऑर्गेनाइजेशन. लाइक रीबॉक को रीबॉक कंपनी रन करेगी, रीबॉक के शोरूम्स को स्केचर्स के शोरूम्स को स्केचर्स की कंपनी रन करेगी. सो दीज आर रन बाय द सेम ऑर्गेनाइजेशन एंड दे हैव आइडेंटिकल मर्केंडाइजिंग स्ट्रेटजीज. ठीक है. इनकी जो मर्केंडाइजिंग स्ट्रेटजीज हैं, यानी जिस मर्केंडाइज में ये डील करते हैं उसकी जो भी स्ट्रेटजीज हैं वो आइडेंटिकल रहती हैं, विद आइडेंटिकल प्रोडक्ट्स एंड डिस्प्लेज. यानी अगर आप कोई भी उन्होंने स्कीम ऑफर की है, लेट अस से एक स्कीम है कि बाय वन गेट 20% ऑफ, बाय टू गेट 30% ऑफ, तो आप जिस मर्जी, चाहे जलंधर चले जाओ, चाहे लुधियाना चले जाओ, अमृतसर चले जाओ, चाहे आप बैंगलोर चले जाओ, यू विल गेट द सेम ऑफर एवरीवेयर. ठीक है. प्रोडक्ट्स भी आइडेंटिकल होते हैं और उनका डिस्प्ले भी आइडेंटिकल होता है. तो जो स्कीम उनकी चल रही होती है वो सेम रहती है हमेशा. ऐसा नहीं है कि उसमें अलग अलग, क्योंकि इसको कौन ऑपरेट कर रहा है, मैन्युफैक्चरर ऑपरेट कर रहा है, तो वही स्ट्रेटजी बना रहा है. सेंट्रलाइज्ड है सब कुछ. जो स्ट्रेटजी वो बनाएगा वही यहाँ के जो शोरूम का जो ओनर है उसको अडॉप्ट करनी पड़ेगी. ठीक है. सो देयर आर सर्टेन फीचर्स ऑफ दीज टाइप्स ऑफ शॉप्स. नंबर वन, दीज आर लोकेटेड इन फेयरली पॉपुलस लोकेलिटीज वेयर सफिशियंट नंबर ऑफ कस्टमर्स कैन बी अप्रोच्ड. तो ये जहां पे अच्छी पॉपुलेशन होती है, जैसे जलंधर में मॉडल टाउन है, ठीक है, वहां पर ये लोकेटेड होते हैं जहां पे सफिशियंट नंबर ऑफ कस्टमर्स को ये अट्रैक्ट कर सके. ठीक है. जैसे आप कभी किसी हिल स्टेशन जाते हो, वहां पे मॉल रोड होता है, उसके मॉल रोड पे आपको ये सारे शोरूम्स दिखाई देंगे क्योंकि यहाँ पर ज्यादा पॉपुलेशन आती है. ठीक है. द नेक्स्ट, द मैन्युफैक्चरिंग और प्रोक्योरमेंट ऑफ मर्केंडाइज फॉर ऑल द रिटेल यूनिट्स इज सेंट्रलाइज्ड एट द हेड ऑफिस. इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग है या जो मर्केंडाइज प्रोक्योर करने हैं आपको, वो हेड ऑफिस से ही आते हैं. आप अलग अलग नहीं होगा कुछ भी, इट इज ऑल सेंट्रलाइज्ड. तो जहां से गुड्स जो हैं डिफरेंट शॉप्स को अकॉर्डिंग टू देयर रिक्वायरमेंट्स डिस्पैच कर दिए जाते हैं. ठीक है. इससे जो स्टोर्स हैं इनकी कॉस्ट ऑफ ऑपरेशंस सेव हो जाती है. दे डोंट नीड टू यू नो कॉन्टैक्ट डिफरेंट होलसेलर्स फॉर द प्रोडक्ट्स. दे जस्ट नीड टू कॉन्टैक्ट द हेड ऑफिस वेयर बाय दे विल सेंड देयर रिक्वायरमेंट्स. अगर फुटवेयर की बात हो रही है तो उनको कौन सा डिजाइन और कौन कौन से साइजेस में चाहिए है, दे विल सेंड देयर रिक्वायरमेंट्स and the order will be dispatched to each of these shops. Then each retail shop is under the direct supervision of branch manager who is held responsible for its day-to-day management. Jo bete retail shop hai ye branch manager handle karta hai aur day-to-day management ke liye wahi responsible rehta hai. Wo daily head office mein apni report bhejta hai in respect of sales, कैश डिपॉजिट्स एंड द रिक्वायरमेंट ऑफ द स्टॉक एट द एंड ऑफ द डे. आजकल तो सब कुछ कंप्यूटराइज्ड है, तो वो थ्रू ईमेल वो भेज देता है अपनी क्या क्या आज की सेल्स कितनी रही, ठीक है, कितना कैश सेल हुआ और आगे उसको क्या रिक्वायरमेंट है अपने स्टॉक की. देन बेटे ऑल द ब्रांचेस आर कंट्रोल्ड बाय द हेड ऑफिस. सारी जो ब्रांचेस है उसको कौन कंट्रोल करता है? हेड ऑफिस कंट्रोल करता है, विच इज कंसर्न्ड विद फॉर्मुलेटिंग द पॉलिसीज एंड गेटिंग देम इंप्लीमेंटेड. अब जो भी पॉलिसीज हैं वो कौन बनाता है? हेड ऑफिस बनाता है. लेट अस से विंटर सीजन खत्म हो रहा है तो आपको सीजन सेल लगानी है, तो कितने परसेंट सेल लगानी है, किस प्रोडक्ट को किस प्राइस पे बेचना है, ठीक है, ये सब जो है ये सारी डिसीजंस पॉलिसीज फॉर्मुलेशन कौन करता है? हेड ऑफिस में होती है और वही इनको इंप्लीमेंट करवाता है. ठीक है. नाउ इन सच शॉप्स बेटे फिक्स्ड प्राइसेस आर देयर. आप यहाँ पर नेगोशिएट नहीं कर सकते. ठीक है. आप जैसे मैं कहती हूँ आपको अगर शूज चाहिए आप शूलैंड पे जाओगे, उससे आप नेगोशिएट कर लोगे, लेकिन अगर आप रीबॉक के शोरूम पे जाओगे, स्केचर्स के शोरूम पे जाओगे, उसके बिल्कुल भी नेगोशिएशन नहीं हो सकती.
सारी सेल्स कैश बेसिस पे है, आप क्रेडिट पे नहीं कर सकते हैं, ठीक है। जो कैश रियलाइज होता है मर्केंडाइज को बेच के, वो डेली लोकल बैंक में डिपॉजिट करा दिया जाता है हेड ऑफिस के अकाउंट में, ठीक है। और उस एक रिपोर्ट भी भेज दी जाती है कि यस वी हैव डिपॉजिटेड सच अमाउंट ऑफ मनी इन योर अकाउंट, ठीक है। हेड ऑफिस इंस्पेक्टर्स भी अपॉइंट करता है जो कि डे टू डे सुपरविजन करते हैं शॉप्स की, देखते हैं जाके कि कस्टमर्स को ठीक क्वालिटी ऑफ सर्विस प्रोवाइड की जा रही है, जो पॉलिसीज हमने बनाई हैं उसके अकॉर्डिंग ही सब कुछ किया जा रहा है कि नहीं। अगर ऐसा नहीं है दे मे गिव वार्निंग टू दी यू नो रिटेल शॉप और इवन टेक दी फ्रेंचाइजी बैक फ्रॉम देम। सो दीज वर दी फीचर्स। अगर किसी को कोई डाउट है यू कैन आस्क।